हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल हाई एजुकेशन जोन में। मैं हूँ राज। दोस्तों, आज हम फिर लेके आए हैं स्पीडी का पार्ट 3, जिसके अंदर हम सुपर फास्ट स्पीडी के जो डेली सेल्फ टेस्ट कर रहे हैं। दोस्तों, आज का जो टेस्ट होगा वो थोड़ा हमारा जो है अलग हो गया, क्योंकि हमने उसमें बहुत सारी ट्रिक ऐड की है। जो एक बार क्वेश्चन अगर आपने पढ़ लिया तो वो क्वेश्चन आपको दोस्तों लॉन्ग टाइम तक याद भी रहेगा, जो आप काफी लंबे समय तक भूल नहीं पाओगे, जो हम क्वेश्चन आज कवर करेंगे। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। सबसे पहला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत को श्रीलंका से अलग करता है पाक जल संधि, सुंडा जल संधि, डोवर जल संधि और होर्मुज जल संधि। तो इसमें दोस्तों राइट ऑप्शन है हमारा पाक जल संधि। कैसे करेंगे कि भारत और श्रीलंका के बीच जाते हैं तो बहुत ही पके हुए लोग मिलते हैं हमें। कौन से लोग मिलते हैं दोस्तों? पके हुए। भारत और श्रीलंका के बीच ये पाक स्टेट भी बोलते हैं, पाक जल संधि भी बोलते हैं। तो ये इस टाइप से कवर करेंगे। अगला क्वेश्चन है, भारत सबसे लंबी स्थलीय सीमा बनाता है चीन के साथ, नेपाल के साथ, भूटान के साथ, बांग्लादेश के साथ। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। राइट ऑप्शन है हमारा बांग्लादेश। जो हमारी लंबी स्थलीय सीमा, मतलब अगर बांग्ला बनाएंगे तो लंबी स्थलीय सीमा चाहिए हमें। क्या चाहिए दोस्तों? लंबी स्थल, बहुत सारा स्थल चाहिए बांग्ला बनाने के लिए, तो बांग्लादेश हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे छोटी स्थलीय सीमा बनाती है नेपाल के साथ, भूटान के साथ, चीन के साथ, अफगानिस्तान के साथ। इसका दोस्तों राइट ऑप्शन है अफगानिस्तान के साथ। याद कैसे करेंगे कि छोटी सी स्थल की बात होती है, लेकिन वो अफवाह फैलने में आती है तो बहुत सारे जगह पर फैल जाती है अफवाह। अफगानिस्तान को क्या पढ़ेंगे दोस्तों? अफवाह। इस टाइप से कवर करेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा, तारे का रंग सूचक होता है उसके ताप का, उसके घनत्व का, उसके द्रव्यमान का, या इनमें से कोई नहीं। तो तारे का रंग जो सूचक होता है दोस्तों वो होता है उसके ताप का। राइट ऑप्शन ताप का। जो तारे होते हैं उनका रंग कब दिखाई देता है? जब उन पर एक टेम्परेचर पड़ता है, एक ताप पड़ता है। ऐसे हम इसको याद करेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत एवं पाकिस्तान के बीच की सीमा रेखा है ड्यूरेंट रेखा, मैकमोहन रेखा, रेड क्लिफ रेखा, एडनबर्ग रेखा। तो ये रेखा दोस्तों आप सभी जानते हो। राइट ऑप्शन रेड क्लिफ रेखा, भारत और पाकिस्तान के बीच। जो भारत और पाकिस्तान के बीच की जो रेखा है वो है रेड क्लिफ, क्योंकि रेड मतलब खून, और खूनी रिश्ते हमारे जो बने हुए हैं यहाँ बहुत ही ज्यादा भारत और पाकिस्तान के बीच। अगला क्वेश्चन हमारा है, तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा राज्य है मेघालय, मणिपुर, नागालैंड, त्रिपुरा। तो त्रिपुरा, तीन तरफ से बांग्लादेश। त्रिपुरा, तीन से वैसे ही मैच हो रहा है, तीन तरफ से बांग्लादेश और त्रिपुरा। जो त्रिपुरा है वो तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ राज्य है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। भारत का सबसे निकटतम समुद्री पड़ोसी देश है बांग्लादेश, पाकिस्तान, इंडोनेशिया, श्रीलंका। इसका दोस्तों राइट ऑप्शन है श्रीलंका। जो भारत का सबसे निकटतम समुद्री पड़ोसी देश है, बात कर रहे हैं हम दोस्तों समुद्री पड़ोसी देश की, तो ये हमारा हो जाएगा श्रीलंका। इसमें कोई ट्रिक बनाने की जरूरत भी नहीं है, क्योंकि हमारे बिल्कुल नीचे तमिलनाडु और केरल के पास श्रीलंका लगता है। इनके पास पाक स्टेट भी है। अगला क्वेश्चन है, रेड क्लिफ रेखा का निर्धारण किस वर्ष हुआ था? ऑप्शन है 1940, 1947, 1950, 1954। राइट ऑप्शन दोस्तों, जैसे ही हमारा भारत आजाद हुआ था वैसे ही रेड क्लिफ रेखा का निर्धारण हो चुका था, जो किसके बीच है दोस्तों? भारत और पाकिस्तान के बीच। 1947 के अंदर इसको बनाया गया था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत से चंद्रमा का कितना भाग दिखाई देता है? ऑप्शन है दोस्तों 43%, 55%, 57% या 65%। इसका दोस्तों राइट ऑप्शन है 57%। तो पृथ्वी से चंद्रमा हमें दिखाई देता है, और ये बात क्या है? सत्य। और सत्य से हम क्या करेंगे दोस्तों? 57%। सत्य से क्या याद रखेंगे? 57%। वैसे भी हल्का फुल्का क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी को किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन है दोस्तों गोरे, ब्लैक, सीमा, क्षेत्रफल। तो राइट ऑप्शन है दोस्तों हमारा गोरे। दो देशांतर मतलब देशों का अंतर। जब दो देशों का अंतर समाप्त हो जाता है तो दूसरे लोग हमारे भारत में आएंगे तो वो गोरे होंगे दोस्तों। क्या होंगे? गोरे। ऐसे हमें याद कर लेंगे। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, बिग बैंग के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था क्वांट ने, लल्लास ने, जेम्स ने, जॉर्ज लेमेंटर ने। इसका दोस्तों राइट ऑप्शन है जॉर्ज लेमेंटर ने। जो बिग बैंग को पढ़ेंगे, बिग बैग, बड़ा बैग कौन रखता है? जज रखता है दोस्तों, ठीक है, जिसमें सभी का हिसाब किताब होता है, तो बड़ा बैग रखता है जज से जॉर्ज लेमेंटर। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत एवं चीन के बीच की सीमा रेखा है ड्यूरेंट रेखा, मैकमोहन रेखा, रेड क्लिफ रेखा, 38वीं समानांतर रेखा। इसका दोस्तों राइट ऑप्शन है
मैकमोहन रेखा। भारत और चीन के बीच जो संबंध है वो बड़े ही मनमोहक है। ऐसे हम ट्रिक बना के याद करेंगे, मनमोहक मैकमोहन। ऐसे हम इसको हल्की फुल्की ट्रिक के साथ कवर कर लेंगे। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, पृथ्वी की आयु ज्ञात करने के लिए किस विधि का प्रयोग किया जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, काफी एग्जाम के अंदर देखने को मिलता है। कार्बन C14, यूरेनियम डेंटिंग, आश्वासन विधि, इनमें से कोई नहीं। तो पृथ्वी की जो आयु ज्ञात करेंगे तो एक फिक्स डेट निर्धारित करेंगे। डेंटिंग में से निकालेंगे डेट, तो फिक्स की आयु, पृथ्वी की आयु ज्ञात करेंगे तो क्या डिसाइड करेंगे, एक फिक्स डेट डिसाइड करेंगे। तो इस प्रकार इसको हम कवर करेंगे। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, आदम का पुल किन दो देशों के मध्य स्थित है। ऑप्शन भारत म्यांमार, भारत एवं श्रीलंका, भारत एवं नेपाल और भारत एवं चीन। इसका दोस्तों राइट ऑप्शन है भारत एवं श्रीलंका के बीच। ठीक है, तो जब भारत और श्रीलंका के बीच जाते हैं तो बहुत सारे आदमखोर आदमी मिलते हैं हमें दोस्तों। कौन मिलते हैं, आदमखोर। भारत और श्रीलंका के बीच जाते हैं तो वहीं पाक स्टेट है, वहीं कोको स्टेट है, तो ये भी जरूरी है। पृथ्वी पर दिन रात बराबर होते हैं। 23 सितंबर को, 21 मार्च को, ए और बी दोनों तिथि को, 16 अगस्त को। तो दोस्तों ऐसे ऑप्शन में तो हमें वैसे ही अंदाजा लगा लेना चाहिए, जो ए और बी दोनों तिथि के ऑप्शन मिलते हैं वही राइट होते हैं। और वैसे भी ये तो बहुत हल्का फुल्का क्वेश्चन है। 23 सितंबर और 21 मार्च को बराबर होते हैं, क्योंकि इसमें सूर्य की लंबवत किरणें विषुवत रेखा पर पड़ती है। अगला क्वेश्चन, भारत एवं पाकिस्तान के बीच शिमला समझौता हुआ था 65 में, 72 में, 80 में, 85 में। तो भारत एवं पाकिस्तान के बीच जब शिमला समझौता हुआ तो किसने किया था, वो बहत्तर सिंह ने। ये एक आदमी का नाम है, किसका, बहत्तर सिंह। तो बेहतर हो जाएगा। इसमें भी हम एक हल्की सी ट्रिक के साथ इसको कवर कर लेंगे। हम दोस्तों जुगाड़ कर रहे हैं, यहाँ जुगाड़ से स्टडी करना सीख रहे हैं ताकि हम लॉन्ग टाइम तक किसी भी चीज को पकड़े रखें। पृथ्वी का सुरक्षा बालव किसे कहा जाता है, भूकंप को, समुद्र तरंग को, सुनामी को, ज्वालामुखी को। तो पृथ्वी का सुरक्षा बालव राइट ऑप्शन हमारा ज्वालामुखी को दोस्तों। ठीक है, तो पृथ्वी की सुरक्षा करेंगे तो किससे करेंगे, ज्वालामुखी जैसी करेंगे। ठीक है, ताकि कोई पृथ्वी को टच भी ना कर सके, किससे, ज्वालामुखी से। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है, समय का, ध्वनि का, दूरी का, दबाव का। एक वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम के अंदर देखने को मिलता है। तो प्रकाश वर्ष जो है वो दोस्तों किसका है, दूरी का है। प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है, दूरी का। प्रकाश पर किसका मात्रक हो गया दोस्तों, दूरी का। इसकी कोई ट्रिक की जरूरत नहीं है, वैसे हमें याद होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किसने कहा था सूर्य ब्रह्मांड का केंद्र है, कोपरनिकस, गैलीलियो, आर्यभट्ट, ब्रह्मगुप्त। तो इसका दोस्तों राइट ऑप्शन है हमारा कोपरनिकस। याद कैसे करेंगे वो देख लीजिए। सूर्य ब्रह्मांड का केंद्र है और केंद्र में कॉपर धातु पाई जाती है। सूर्य ब्रह्मांड का केंद्र है और केंद्र में दोस्तों क्या पाई जाती है, कॉपर धातु। तो ऐसे हम इसको कवर कर लेंगे। अगला क्वेश्चन, पृथ्वी तथा सूर्य के बीच अधिकतम दूरी 4 जुलाई को होती है, इसे किस नाम से जाना जाता है। दोस्तों हम बात कर रहे हैं अधिकतम दूरी की, तो इसको कहते हैं अपसौर, प्रकाश मंडल, सौर कलंक, अपसौर। तो इसको कहते हैं दोस्तों अपसौर। अपसौर मतलब बड़ा। ठीक है, अपसौर से वैसे ही फीलिंग आ रही है, अप मतलब बड़ा, तो ऊपर, तो अधिकतम दूरी होती है ये। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ब्रह्मांड से संबंधित अध्ययन क्या कहलाता है, मेटोलॉजी, सिस्मोलॉजी, कॉस्मोलॉजी और ग्राफोलॉजी। तो ब्रह्मांड के अंदर दोस्तों बहुत सारे मोल है। कॉस्मोलॉजी में से सिर्फ क्या उठा रहे हैं दोस्तों, हम मोल। ठीक है, ब्रह्मांड से संबंधित अध्ययन क्या कहलाता है, कॉस्मोलॉजी, और इसमें हम मोल उठा रहे हैं। ब्रह्मांड के अंदर बहुत सारे मोल है, तो ऐसे हम हल्की सी ट्रिक के साथ इसको कवर कर लेंगे। पृथ्वी के ऊपर पट्टी के निर्माण में कितने परसेंट ऑक्सीजन तत्व का योगदान है, 25%, 35.24%, 40.32%, 46.80%। तो इसका दोस्तों राइट ऑप्शन हमारा डी 46.80%। इसको कोई भी ट्रिक बनाने की जरूरत नहीं है, ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो हमें वर्बली याद होना चाहिए। अगला क्वेश्चन, पृथ्वी एवं सूर्य के मध्य न्यूनतम दूरी 3 जनवरी लिखा हुआ दोस्तों, यहाँ 3 जनवरी को होता है, इसे किस नाम से जाना जाता है, अपसौर, उपसौर, ए बी दोनों। तो इसमें दोस्तों ए बी दोनों नहीं आएंगे। अपसौर 4 जुलाई को और उपसौर होता है दोस्तों 3 जनवरी को। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, सबसे न्यूनतम दूरी होती है पृथ्वी की 3 जनवरी को। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, खगोलीय दूरी मापने का सबसे बड़ा मात्रक है, पारसेक, प्रकाश वर्ष, प्रकाश मंडल या इनमें से कोई नहीं। इसका दोस्तों राइट ऑप्शन है पारसेक। खगोलीय दूरी जो हम मापते हैं, इसका जो सबसे बड़ा जो मात्रक है दूरी, ठीक है दोस्तों, बात कर रहे हैं हम दूरी मापने की, तो इसका दोस्तों राइट ऑप्शन हमारा पारसेक। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अभी। अगला क्वेश्चन है, तारा मंडलों की कुल संख्या कितनी है। बात कर रहे हैं दोस्तों हम तारा मंडलों की, 75, 80, 89 या 95। तो इसका दोस्तों राइट ऑप्शन 89। तारा मंडल नए होते हैं, नए से नो फीलिंग आएगी, नो आते ही हम राइट ऑप्शन
ऑटोमेटिक चुन लेंगे। ठीक है, तारे मंडल, जो तारा मंडल सारे के सारे क्या है, नए हैं, तो नए से 9 और वैसे हम याद कर लेंगे। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत एवं अफगानिस्तान के बीच कौन सी सीमा रेखा है? मैकमोहन तो आ चुकी है, ठीक है, रेड क्लिफ भी आ चुकी है, मैगी नोट अभी तक नहीं आई और डुरंड रेखा नहीं आई, तो इसका हम राइट ऑप्शन चुनेंगे डुरंड रेखा। ये रेखाएं दोस्तों बहुत बार एग्जाम के अंदर पूछी जाती है। राइट ऑप्शन इसका डुरंड रेखा है। मैकमोहन भारत और चीन के बीच, रेड क्लिफ भारत और पाकिस्तान के बीच, ऐसे कर लेंगे। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, दुग्ध मेखला क्या है? एक ब्रह्मांड है, एक खगोलीय पिंड है, एक ग्रह है, एक मंदाकिनी है। दोस्तों हमारी जो दुग्ध मेखला है, जिसमें पूरी सृष्टि रचाई हुई है, उसके अंदर उसका जो हमारा सिस्टम है वो है, राइट ऑप्शन इसका एक मंदाकिनी है। दुग्ध, और दुग्ध को हम याद करेंगे दूध, और दूध के भाव आजकल मंदे हैं। दूध के भाव दोस्तों क्या है, आजकल मंदे हैं, ऐसे हम याद करेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा, एक पारसेक बराबर होता है 3.26, 2.42 और 4.43 और 5.45। इसका दोस्तों राइट ऑप्शन ए रहेगा हमारा। इसके अंदर है 3.26 प्रकाश वर्ष। ये भी एक साइंस से लगा लो, आप किसी से लगा लो, एक वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आकाशगंगा की आकृति कैसी है? सर्पिलाकार, आयताकार, वर्गाकार, चतुर्भुजाकार। ठीक है दोस्तों, आकाश गंगा की जो लंबाई है वो है सर्पिली आकार की, दोस्तों सांप के आकार की है। तो आकाश में जो गंगा है उसमें क्या चलते हैं दोस्तों? सांप चलते हैं। ठीक है, ऐसे भी हम याद कर सकते हैं, आकाश में सांप चलते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, सबसे चमकीला तारामंडल कौन सा है? हाइड्रा, देवयानी, दुग्ध मेखला, सेंटारस। ठीक है दोस्तों, सबसे चमकीले तारामंडल की बात कर रहे हैं हम। और तारे, ठीक है दोस्तों, चमकीला, चमक होती थी पहले के, जो इसका राइट ऑप्शन होगा हमारा सेंटोरस। और पहले के जो सेंट होते थे उसमें क्या होती दोस्तों? एक चमक होती थी, किसके जैसी? तारे के जैसी। ठीक है, इसको हम ऐसे कवर करेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा, पृथ्वी का ध्रुवीय व्यास लगभग कितना होता है? 12,714, 10,660, 12,756, 12,713। इसका दोस्तों राइट ऑप्शन होगा 12,714। पृथ्वी की बात कर रहे हैं हम ध्रुवीय व्यास की। ठीक है, तो 12,714 ऐसे भी याद कर सकते हैं, और इसको वैसे भी हमें वर्बली ये चीजें जो अंकों में होती है हमें जरूर याद रखनी चाहिए। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी का विषुवतीय व्यास एवं ध्रुवीय व्यास में कितने किलोमीटर का अंतर है? 40, 42, 56 या 76? इसका दोस्तों राइट ऑप्शन है हमारा 42 किलोमीटर। जो विषुवतीय और ध्रुवीय व्यास के बीच की जो अंतर है किलोमीटर का, ये है हमारा 42 किलोमीटर। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, पृथ्वी की अपेक्षा चंद्रमा का द्रव्यमान होता है 1/81, 1/76, 1/40, 1/80। इसका दोस्तों राइट ऑप्शन हमारा ए होगा 1/81%। पृथ्वी की अपेक्षा बात कर रहे हैं हम चंद्रमा के द्रव्यमान की। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, कोपरनिकस किस देश का निवासी था? इंग्लैंड का, यूएसए का, फ्रांस का, पोलैंड का? ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, जिसने ब्रह्मांड को केंद्र बताया था। ये दोस्तों राइट ऑप्शन है इसका पोलैंड से हम पोल निकालेंगे, और पोल पे जो ऊपर तार लगे होते हैं पोल के, वो किसके होते हैं? कॉपर के। ऐसे हम हल्की सी ट्रिक के साथ इसको कवर कर लेंगे। पोलैंड से पोल, और पोल के ऊपर तार लगे होते हैं किसके? कॉपर के। अगला क्वेश्चन है हमारा, पड़ोसी देश की सीमा से लगने वाले राज्य हैं। बात कर रहे हैं हम पड़ोसी देश की सीमा के साथ लगने वाले भारत के राज्य की। 10, 14, 17 और 22। इसका दोस्तों राइट ऑप्शन हमारा है 17। ठीक है, 17 जो राज्य हैं भारत के, वो पड़ोसी देशों के साथ क्या बनाते हैं दोस्तों? सीमा बनाते हैं। ठीक है, ये जो हमारी स्थलीय सीमा की बात कर रहे हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, मैकमोहन रेखा का निर्धारण किस वर्ष हुआ था? 1905 में, 1914 में, 1918 में, 1924 में? ये दोस्तों राइट ऑप्शन हमारा है 1914 के अंदर। मैकमोहन जो किसके बीच है? भारत और चीन के बीच। हमारे रिश्ते मनमोहक है, तो इसको इस टाइप से कवर करेंगे 1914 के अंदर। ये क्वेश्चन भी काफी बार पूछ लिए जाते हैं। पृथ्वी का कितना प्रतिशत भाग जल है? 71, 74, 60, 63? इसका दोस्तों राइट ऑप्शन आपको पता ही है सबको, ये तो बहुत हल्का सा क्वेश्चन है। 71% जो पृथ्वी पर जल है, और बाकी क्या है? स्थलीय सीमा है। ठीक है, मैदान है या जो भी है। चलिए इस प्रकार से इसको भी हम कवर कर लेंगे एक आसान सी ट्रिक के साथ। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, किसने कहा था पृथ्वी गोल है? कोपरनिकस ने, पाइथागोरस ने, केपलर ने, रदरफोर्ड ने? ठीक है दोस्तों, इसका हमारा राइट ऑप्शन है पाइथागोरस ने। जो हम पाइथागोरस पर में 10th क्लास में वगैरह पढ़ा करते थे, तो पृथ्वी गोल है ये किसने कहा था? पाइथागोरस ने। ठीक है, गोरस में गोल वैसे भी आ रहा है, तो इसको हम इस टाइप से कवर कर लेंगे।